સુરતના સલાબતપુરા વિસ્તારમાં અસામાજિક તત્વો બેફામ બન્યા અસામાજિક તત્વો દ્વારા પોતાનો ધાગ જમાવવા માટે લોકોને હેરાન પરેશાન કરે છે લોકોમાં પોતાનો ધાક રહે તે માટે મજદૂરો અને તીક્ષ્ણ હત્યારથી હુમલો કરાયો સલાબતપુરા પોલીસ હોસ્પિટલ ખાતે સારવાર હેઠળ આવા અસામાજિક તત્વ પર સલાબતપુરા પોલીસ દ્વારા કાર્યવાહી કરાશે તેઓ લોકો પ્રશ્ન પૂછી રહ્યા છે घटना मारा मारे हुए और कौन है मारने वाले और घटना किसको किसको के सामने राठी पैलेस के पास में हुई मल्ला चाय के होटल के पास और मारने वाले दो बंदे है जिसका नाम है एक का नाम है मोइन नाम है जो रईसा गांजा वाली का लड़का है और एक रईसा गांजे वाली का दामाद है सोय ये दो लोगों ने हम दोनों भाइयों को मारा है गाय के लिए मारा और क्या करते दो तो जन वो तो लोग हम लोग काम करके आए ये लोग वहाँ चालू वीडियो बना रहे थे हम लोग को गाली काली गलोद ये लोगो ने हटाया वहाँ से हटो हम लोग वीडियो बना रहे बस उन्होंने ये बोला और हमने भी उनको इतना बोला है कि तुमको वीडियो बनाना है तो थोड़ा आगे जाके बना लो बस इतना बात हम लोगों ने बोला है उतने में ये लोगों ने झपा झुपी मारा मारी चालू कर दिया था वहाँ पर हम के साथ क्या चीज से मारा है आपको हम तो दो पाँच छह आदमी थे दोनों भाइयों को हमको लगा है दोनों भाइयों को चाकू मारा है चाकू मार के ये लोग भाग गए मारने वालों का नाम और काम धंधा क्या करते वो तो काम धंधा वो लोगों का सब दो नंबर का ही है और मारे उन लोगों ने चाकू से ही है कहा बारे में देखते हैं इंसाफ मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है पुलिस फरियाद की है हाँ पुलिस फरियाद की है क्या बोला है पुलिस फरियाद बोला है कि कल तक लाते बोले वो लोगों को आरोप तो जिसको चाकू लगा है वो कहाखा है और कैसे हालत है वो सिविल हॉस्पिटल में दाखिल है मेरा भाई है કેમેરામેન સેનિલ વિરાણી વિશાલ માનવ પ્રભા ન્યૂઝ સુરત અમારા વિડિયોની નવી નવી અપડેટ મેળવવા માટે સબસ્ક્રાઇબ કરો માનવ પ્રભા ન્યૂઝ ચેનલને ને બેલાઇકન ક્લિક કરો લેટેસ્ટ વિડીયો સૌથી પેલા મેળવવા માટે